Hello friends, welcome back to my channel. Hope all of you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ जिंजर ड्रॉप्स और जिंजर हलवा की रेसिपी। तो इसके लिए एज यूजुअल मुझे चाहिए जिंजर, ब्लैक सॉल्ट, जैगरी, थोड़ा सा शुगर भी मैंने लिया है और यहाँ पे मैं जिंजर पील कर रही हूँ। और ब्लैक पेपर पाउडर भी चाहिए। तो आपने इस तरह से जिंजर को छील लेना है और पीसेस में काट लेना है। उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पीस लेना है विदाउट एडिंग एनी वाटर। तो स्टेप बाय स्टेप कैसे जिंजर पील करना है, जिंजर कैसे काटना है, जिंजर का पेस्ट बनाने के बाद कैसे जिंजर ड्रॉप्स और जिंजर हलवा बनाना है, आप मेरी इस वीडियो को देखते रहिए तो आपको पता लग जाएगा। वीडियो स्किप ना करें और पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देखें। एंड इफ़ यू हैपन टू बी न्यू टू माय चैनल, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माय चैनल so that you receive the notifications of any videos I publish thereon. Happy watching the video.